हेलो यस, वेलकम टू यूट्यूब चैनल टेक इंजीनियरिंग। आज हम सीखेंगे एस्टीमेट ऑफ वॉल प्लास्टर। ये हमारा वॉल है, ये 1 मीटर इसकी लेंथ है और 1 मीटर इसकी हाइट है और इसकी जो विड्थ है प्लास्टर की ये है 12 mm और इसका मोटर जो रेस है वो है 1:6। 1 है सीमेंट और 6 है सैंड। 1 सीमेंट और 6 सैंड, इसको ऐड करेंगे हम तो 1 + 6 = 7। और वॉल की जो लेंथ है 1 मीटर, दैट मीन 1000 mm ये लेंथ है और वॉल की हाइट है 1 मीटर और वॉल प्लास्टर थिकनेस जो है वो है हमारा 0.012 मीटर जो है 12 mm। ये है हमारा और डेंसिटी ऑफ सीमेंट है हमारी 1440 kg/m³ और डेंसिटी ऑफ सैंड है हमारा 1650 kg/m³। और ये हमारा काम आएगा इसको एस्टीमेट निकालने के लिए। और ये 1 m³ में 35.31 ft³ होता है। इसको हम यहाँ से करेंगे लेंथ इंटू विड्थ, हाइट इंटू लेंथ इंटू विड्थ। ये हमारा हाइट इंटू लेंथ इंटू विड्थ, इसको निकालेंगे तो हमारा वॉल्यूम ऑफ मोटर आ जाएगा। ये हमारा जो 1 मीटर हाइट थी वॉल की और 1 मीटर लेंथ 0.012 मीटर विड्थ थी जो प्लास्टर का साइज था, प्लास्टर की थिकनेस जो थी। इसका टोटल कैलकुलेट करके हमारी जो वैल्यू आई है 0.012 m³। ये वेट वैल्यूम है और ड्राई वॉल्यूम ऑफ मोटर इसको निकालने के लिए वेट वॉल्यूम इंटू 1.30 करेंगे हम। जो हमारा वेट वॉल्यूम आया था ऊपर 0.012, ये 0.012 × 1.30, इसको कैलकुलेट करके वैल्यू है मेरी 0.0153 m³। और कंप्यूटर सीमेंट निकालने के लिए 1:7, 1 हमारा सीमेंट था, ये 1 हमारा सीमेंट था और 6 सैंड, तो इन दोनों जोड़ के हमारा 7 आया पूरा टोटल। तो 1 हमारा सीमेंट और 7 हमारा टोटल उसका मोटर का। इंटू करेंगे वॉल्यूम ऑफ ड्राई वॉल्यूम ऑफ मोटर से और ये हमारा 1440, ये है सीमेंट डेंसिटी। डेंसिटी इसको पूरा कैलकुलेट करें, हमारे वैल्यू 3.21 kg और एक हमारे सीमेंट बैग में होता है 50 kg, तो इसको डिवाइड करेंगे तो वैल्यू आई मेरी 0.0624 bag। और ऐसे सेम क्वान्टिटी ऑफ सैंड निकालेंगे, हमारा 6.6/7 हमारा सैंड है और 7 है हमारा जो हमने ऐड किया था उसको रेसियो को। और ये हमारी वैल्यू जो आई है ड्राई वॉल्यूम मोटर इंटू 35.31, ये हमारा 1 m³ में 35.31 ft³ होता है, ठीक है, हमारे फिट में चाहिए ये वैल्यू। तो हमारे जो क्वान्टिटी सैंड है उसको कैलकुलेट करके हमारी वैल्यू निकली 0.43 ft³ और इसका ये क्वान्टिटी ऑफ सीमेंट 0.0624 bag और 3.21 kg और क्वान्टिटी ऑफ सैंड 0.47 ft³। थैंक यू फ्रेंड, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए टेक्निकल इंजीनियरिंग।